हाय गाइस, आप देख सकते हो महाराष्ट्र में पूरा बारिश का माहौल बन गया है। ये देखो पूरा काला काला बादल हो गया है। और आप ये साइड देख सकते हो सिर्फ धूप है, लेकिन पूरा बारिश का माहौल बन रहा है। देख सकते हो आप पीछे पूरा पूरा बारिश का माहौल बन रहा है। ये देखो पूरा बादल हो गया है गाइस। अब धीरे धीरे ना बारिश हो रहा है। रिमझिम रिमझिम बारिश आ रहा है, देखो हाथ में। गाइस यार बारिश चालू हो गया है। आप बादल देख सकते हो कैसा बादल हो गया है, देखो। ऐसा लग रहा है वहां पे पूरा पानी गिर रहा है। देखो गाइस, और हवा पानी बहुत बह रहा है। देख सकते हो गाइस, बादल देखो आप कैसा हो गया बादल एकदम। सो गाइस फाइनली इतना ही बारिश गिरा, लेकिन कुछ कहते नहीं आता, रात भर में बहुत बारिश गिर सकता है। क्योंकि अभी फिलहाल बादल चला गया है, लेकिन फिर रात को आ सकता है।